दोस्तों नमस्कार सभी को, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, 8 बज रहे हैं और तेज़ बारिश शुरू हो गई है। और अब हम जा रहे हैं हमारे खेत में और वहाँ पे बाजरा लगाएंगे। जहाँ पे छीदा था वहाँ पे थोड़ा और लगा देंगे। तो अभी सुबह सुबह बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई है और काजू और बाबू दोनों स्कूल जा चुके हैं, तो इतने हम यहाँ पे बाजरा लगा लेते हैं।